नमस्कार, आप देख रहे हैं टीएमटी न्यूज और मैं हूं आपके साथ छवि। मध्य प्रदेश के शाजापुर जिले में स्थित यहां मंदिर में विराजे हनुमान जी बताते हैं लोगों का भविष्य। अद्भुत है यहां का चमत्कार। भले ही ईश्वर का आकार प्रकार ना दिखता हो, लेकिन फिर भी उनकी शक्तियां हमें महसूस जरूर होती हैं। ऐसा ही एक हनुमान जी का मंदिर है जिसका चमत्कार राज्य नहीं बल्कि पूरे देश में विख्यात है। यहाँ मंदिर के सामने से निकलने के पहले ही ट्रेन की स्पीड कम हो जाती है। ये चमत्कारी मंदिर मध्य प्रदेश के शाजापुर जिले के बोलाई गांव में स्थित है। मंदिर को सिद्धवीर खेड़ापति हनुमान मंदिर के नाम से जाना जाता है। करीब 300 साल पुराना मंदिर लोगों की आस्था का मुख्य केंद्र है। ये देश का एकमात्र ऐसा मंदिर है जहां हनुमान जी की प्रतिमा के साथ गणेश जी भी विराजमान हैं। जी हां, यहां हनुमान जी की प्रतिमा के बाएं तरफ गणेश जी की मूर्ति स्थापित है। लोगों का मानना है कि इस मंदिर में एक साथ गणेश जी और हनुमान जी की प्रतिमा होना बड़ा शुभ है, इसलिए यहाँ आने वाले सभी भक्तों की मुराद जरूर पूरी होती है।